आज तो चिकन खा के मेरी हालत कुछ ऐसी हो जाएगी, मैंने तो सोचा भी नहीं था। बात ऐसी है कि सुबह सुबह तो मम्मी से 200 की टिक्की लेके सीधा दूध बांटने निकल जाता हूँ। मुझे तो 3 घर में दूध देना था, 2 घर में तो दे देता हूँ और तीसरा घर तो मेरा दीदी का ही होता है। यहाँ पे दूध देने के बाद भांजी को लेके भी जाना था, तो मैंने 200 रुपए लिए थे। इसका तो मैं चिकन ले लेता हूँ क्योंकि आज संडे होता है। चिकन लेके घर आता हूँ, सारे सामान तो भांजी को ही पकड़ा देता हूँ क्योंकि गाड़ी में जो घुमाया था। मुझे भी एक वीडियो को एडिट करना था, क्योंकि आधे घंटे के बाद देखता हूँ तो काफी अच्छी खुशबू आ रही थी। मुझे तो भूख ही नहीं लग रहा था, इसलिए कलवा को लेके सीधा डॉक्टर के पास चले जाता हूँ। यहाँ पे तो ऑलरेडी 3-4 नंबर लगे हुए थे, यहीं पर छोड़ के मैं सीधा घर की तरफ निकल जाता हूँ। आज काफी दिनों बाद पैदल चलने का मौका मिला था। चलते चलते तो मेरी तो हालत ही खराब हो गई थी। चलने की वजह से तो जबरदस्त वाली भूख लग गई थी। और आपको बता, काफी दिनों बाद मम्मी ने चिकन बनाया था जो कि काफी टेस्टी लग रहा था। तो दबा के कूट लिया, तो इतना खा लिया था कि मुझे नींद के अलावा और कुछ नहीं दिखाई दे रहा था।